guys, this is CuteSusu. Today I am sharing with you about this product. This is from CuteSusu Pores and Marks Oil. 100% natural product है ये. You can see this product. ये आपको हेल्प करेगा आपका डार्क सर्कल्स, स्ट्रेच मार्क्स या पिंपल रिमूव करने से. और ये जो प्रोडक्ट है ये यूज़ करना भी बहुत ईजी है. आप इसको आपका फेस पर या अफेक्टेड एरिया पर 2 से 3 ड्रॉप्स लेकर अच्छे से मसाज कर सकते हैं दिन में 2 बार. और ये जो CuteSusu का पोर्स एंड मार्क्स ऑयल ये नेचुरल सनस्क्रीन का भी काम करते हैं, सो आप इसको दिन में भी यूज़ कर सकते हैं. और ये 100 ml का जो क्वांटिटी है ये आपको मिल जाएगा 1379 रुपीज़ में. आप इसको CuteSusu.com से भी ऑर्डर कर सकते हैं और अमेजोन, फ्लिपकार्ट, स्नैपडील से भी ऑर्डर कर सकते हैं. ये जो CuteSusu का पोर्स एंड मार्क्स ऑयल ये 100% नेचुरल इंग्रेडिएंट्स से बना हुआ है, सो ये आपका स्किन के लिए बिल्कुल सेफ है. इससे कोई साइड इफेक्ट भी नहीं होगा. और ये CuteSusu का पोर्स एंड मार्क्स ऑयल यूज़ करने से आपका स्किन बहुत